गर्मियों के महीनों में हर किसी को बारिश का इंतज़ार रहता है। देश के कई राज्यों में मानसून दस्तक दे चुका है, जिसके बाद लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली है। लेकिन ध्यान रहे कि इस बदलते मौसम में आपका स्वास्थ्य भी खराब हो सकता है। ऐसे में आपको अपने स्वास्थ्य पर खास ध्यान देने की ज़रूरत है। तो आज हम आपको बताएंगे कि बारिश के मौसम में कौन कौन सी बीमारियां आपको हो सकती हैं और आप इनसे कैसे बच सकते हैं। ज़्यादा बारिश वाले क्षेत्रों में टाइफाइड जैसी बीमारियां ज़्यादा फैलती हैं। इनसे बचने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप स्वच्छ पानी पिएं और जहां तक हो सके उबाल कर ही पिएं। अगर बारिश के कारण आपकी छत या दीवार गीली हो गई है तो पंखा बंद ही रखें और स्विच बोर्ड को ना छुएं। बिजली के तार और अन्य सामानों से एक दूरी बनाकर रखें। बारिश के दौरान मक्खी और मच्छरों से फैलने वाली बीमारियां जैसे टाइफाइड और दस्त होने का खतरा बढ़ जाता है। इसलिए ज़रूरी है कि बारिश के मौसम में कहीं पर भी पानी का भराव ना होने दें। ब्यूरो रिपोर्ट, युवा हरियाणा।